हे चिल्ड्रन, वह हमने जेसीबी को खोलने जा रहे हैं। वाह, अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। अब देखो, वाह कितनी सुंदर जेसीबी। मैंने पहली बार ऐसी जेसीबी देखी है। वाह कितनी अच्छी जेसीबी अच्छी है, देख रहे हैं। वाह, तो हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब। वाह, रिमोट कंट्रोल जेसीबी। वाह, तो हम चलते हैं अभी इसमें सेल लगाने। सेल लगाकर हम इसको चलाएंगे, आपको दिखाएंगे। आप हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। वाह, स्क्रू खोलो, स्क्रू खोल के सेल डालो। वाह, सेल भी हमने डालने रखा है, डाल दिया हमने सेल। वाह, कितनी अच्छी रोटेट हो रही है। वाह, रख दो स्थाई। वाह, ओ इसमें भी रिमोट, इसमें भी हम सेल डालेंगे। सेल तो हमने डाल दी। अब सेल डालने के बाद हम इसको करेंगे ऑन। कहाँ से ऑन होगी? वाह, यहाँ से ऑन होगी। वाह, अरे लाइट भी चल रही है। इतनी अच्छी हमने जैसे भी फिर से नहीं देखी, पर हमने देख लिया। अब इसको भी ऑन कर। वाह, आगे, ओ नो, ओ नो, इतनी अच्छी जैसी भी। हम जेसीबी को लड़ाएंगे। वाह, अबे बे, अबे आराम से। अबे ओ तोरी की मार दे जेसीबी। वाह, बहुत फास्ट, बहुत अच्छा, बहुत मजबूत। ये सिर्फ 99 रुपये का है। ये जेसीबी पर बहुत अच्छा है। 99 रुपये में इतनी अच्छी जेसीबी। वाह, ओ नो, इतनी फास्ट चलती है, क्या गाड़ी है। वाह अच्छी, ओ रोटेट भी करती है। मैंने तो ऐसी पहली बार देखी है। तो मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ओ नो, ओ तुरी को, ओए ओए, लग जाएगा, बच जाएगा, टूट जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करो, चैनल को